बर्फ गोला खाऊंगा। ओके। अरे लकड़ी नहीं है, किसमें घुसा कर खाऊं? अरे अरे बेबी, मैं कब काम आऊंगी? मेरी मरी हुई एक्स तुम वापस आ गई। मेरे पैर को बना लो ना लकड़ी। मरने के बाद भी तुम मेरा पीछे नहीं छोड़ोगी। अब तुम भी खा लो। ओहो, नींद नहीं पड़ रहा है यार। हाँ? अरे डरो नहीं, मैं हूँ आपकी एक्स। ओके ओके।